अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद शफीक। आप चैनल देख रहे हैं शफीक टेक्निकल टीवी। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने लगी है। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो और साथ लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचती रहे। और मेरा दूसरा चैनल है जिसमें व्लॉग वगैरह और प्रैंक वगैरह की वीडियो होती है फ़नी, वो फ़न के लिए बनाया है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप सब्सक्राइब कर दें और एक कमेंट में बता दें, डन कर दें। और वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिए, आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। वीडियो में बहुत ज़्यादा फ़नी है और प्रैंक किए हुए हैं। और आज की वीडियो हमारी कंप्यूटर टॉपिक पे है कि हम अपने जो हार्ड ड्राइव है इसके पार्टीशन को कैसे चेंज कर सकते हैं। अगर हम विंडो एक्सपी वगैरह करते हैं या हमारी कोई ड्राइव शो नहीं होती तो उसको शो करवाने के लिए हमें क्या यूज़ करना चाहिए। विंडो 7 के लिए मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या मेथड करना पड़ेगा और करके दिखाऊंगा। तो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, आपने सबसे पहले कंप्यूटर पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने माउस के जो लेफ़्ट साइड है उस पर क्लिक करना है। आपने जाना है मैनेज पे। मैनेज पे जाने के बाद आपने जाना है स्टोरेज में। स्टोरेज में जाने के बाद आपने जाना है डिस्क मैनेजमेंट पे। उसके बाद आपने ये जाना है जो आप विंडो 7 या एक्सपी करते हैं उसमें आपको नज़र नहीं आ रहे होते पार्टीशन, या आपको पार्टीशन वैसे हाइड हो जाता है, तो यहाँ से आपको उसको इजीली हाइड कर सकते हैं। विंडो एक्सपी या 7 इस पर किसी भी आपको विंडो में प्रॉब्लम आ जाए तो आपने यहाँ पे सबसे पहले जाना है चेंज ड्राइव पे जाना है। इसके बाद जाना है आपने चेंज पे जाना है। उसके बाद आपने जाना है इधर कोई भी आप चेंज कर सकते हैं। ओके इसको बाद ओके कर दे, ओके कर दे, और ये आपकी हार्ड डिस्क जो है वो शो होने लग जाएगी। अगर इसको